أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين

आतिफ इकर शेख साहब उम्मीदवार ब्राए सदर एफ पी सी सी आई मोहतरम जनाब फया ब्राय सीनियर नायब सदर और दीगर उम्मीदवार ब्राए नायब सिदूर को चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स के सदूर व चेयरमैन एसोसिएशन को एफ पी सी सी आई की आइंदा इलेक्शन के सिलसिला में मनदा अहम इजलास में शमूलियत पर दिल की अथाग्राहियों से खुश आमदी कहता हूं मैं अपने ग्रुप लीडर मोहतरम जनाब रियाजुद्दीन शेख साहब का भी इंतहाई ममनून हूँ कि वो तशरीफ लाए और सबका इस्तेबाल किया आप सबकी आमद का बहुत बहुत शुक्रिया ये बात मुल्क की बिजनेस कम्युनिटी के लिए इंतहाई अहमियत की हामिल है कि हमारे तमाम सीनियर्स और एफ पी सी सी आई के ग्रुप लीडरान का तल्लक मुल्क की नामवर बिजनेस फैमिली से है एक बिजनेस मैन होने के नाते बिजनेस कम्युनिटी के मिसाइल व मुश्किल से ना सिर्फ बखूबी आगाह हैं, बल्कि इंडस्ट्री को दरपेश चैलेंजेस का मुकाबला करने की भी भरपूर सलाहियत रखते हैं जिस टीम का किया है, वो हर लिहाज से काबिल अखर हमें उम्मीद है कि ये इनशा होने के बाद पाकिस्तान के इस अहम अदारा के प्लेटफॉर्म से मुल्की बिजनेस कम्युनिटी के लिए खदमा सर अंजाम देंगे खसूस मोहब्बत और दिल चाहत है जब भी इनसे सियालकोट की बिजनेस कम्युनिटी को दरपेश मसाइल के हल के सिलसिला में बात की गई है इन्होंने हमेशा बड़े भाई का किरदार अदा करते हुए हर मामला में हमारी भरपूर मामलत की है इन्होंने बतौर सबाई वजीर और तजारत मुल्क सेंटर के क्याम के सिलसिला में इतहाई अहम किरदार अदा किया है जिसके लिए सियालकोट की बिजनेस कम्युनिटी इनकी इंतहाई शुक्रगुजार है मैं यहाँ खसूसी तौर पर जनाब रियाजुद्दीन शेख साहब की कायदाना सालाहितों को भी खराज तशीन पेश करना चाहूँगा जिनकी बेलौस और मुखलसाना कोशों की बना पर आज श्यालपुर की बिजनेस कम्यूनिटी में ना सिर्फ मुकम्मल इतहाद की फिजा मौजूद है बल्कि इनकी क्यादत पर अपने मुकम्मल इतमाद का इजहार करती है अपनी पजीराइ के बावजूद अपनी ज़ात की नफी करते हुए तय किया है इनके फैसलों में हमेशा बिजनेस कम्युनिटी के इज्तमी मुफाद की झलक नजर आती है जो जो यकीनन किसी भी अच्छे लीडर की कायदा का मुंह बोलता सबूत है एप, एप पी सी सी आई में मेरी नजर में पिछले ही है कि उसको उसी तरह से चलाया जाए जैसे कि हमारे बिजनेस लीडर जलाबाजुद्दीन शेख साहब ने जो फार्मूला पेश किया था मैं चाहूंगा कि इस फार्मूले को जरूर अपनाया जाए बला शुभा मुल्क की कारोबारी बाजारी के लिए जनाब एस एम तनवीर साहब और जनाब रैजुद्न शेख साहब जैसे अफराद करीम पाकिस्तान की बिजनेस कम्यूनिटी के इस इतहात को हमेशा कायम दायम रखे और हमें मिलकर ज्यादा से ज्यादा पाकिस्तान की उनके लिए वो एक दफा फिर हाजिर है और इन शाल इन ब्लॉक पूरे पैनल को यहाँ से मैं कैलकुलेट कर रहा था कि अहमद हमारे श्यालकोट में नौ वोट है और जी वजीराबाद में दो वोट हैं गुजरात में पांच वोट है छठा आपका और सात सात वोट है सात वोट है आठवा आपका मुझे वाला चला गया उधर के है, जी तो वो नौ वोट गुजरा वाला में है जी जी मैं शे साहब ये बताना चाहता हूँ कि टोटल ये में तो पे हम काम जारी है और इन ये तीस से ज्यादा वोट हमारे मंडी बहाउद्दीन के ऐड होने से हमारे विमेन चैम्बर के ऐड होने से हमारे पोल्ट्री एसोसिएशन के ऐड होने से हमारे एलमोनियम यूटेंसल्स होते हैं इस दफा छह से आठ वोट हमारे जो है वो ज्यादा हुए हैं और वो सारे के सारे यूबीजी के और आपके वोट हैं शहर के बड़े मशहूर शायर साहब की क्या आदत में गुजरावाला में इखलाक भट्ट साहब की शेख नसीम साहब की अपना कादर चड्डा साहब हमारे बुजुर्ग हैं उनकी क्या आदत में और अब हमारे मंडी पावत से नकवी साहब की नकवी साहब की क्या ब्लॉक और श्यालकोट में हमारे में एन ब्लॉक और पूरे पैनल को बोल इंशाल्लाह ताला शाह हमारी रिवायत कायम रहेगी अगर कोई देखने का जांचने का कोई तरीका हो शेख साहब मुझे रोक दिया कि उन्होंने कहा टोटल वोट बताए शेख साहब मैं समझता हूं कि हमें अपने मुखालफी को ये बता देना चाहिए दावे सारे करते हैं यहां पर आज गुजरावा दोनों मौजूद हैं मंडी बाउद्दीन से हैदर नकवी साहब ये जो मैं नाम ले रहा हूं अगर हम चाहें तो मैं चाहूंगा कि वो खड़े होके तो पारी पारी आते जाए और यहाँ पर भाई आप भी आ जाए नुमान सलाहुद्दीन साहब और शेख गुलजार साहब उसके बाद साहब और अली दस्तगीर भट्ट अली ये अल्मोनियम से जी एसोसिएशन से जी शेख साहबेंशियल एसोसिएशन गुजरा वाला से

शेख नसीम साहब से और अहलाक बट साहब से और गुजनावाला चैम्बर के प्रेसिडेंट से तो फैसल मेरा छोटा भाई यहां पे आ जाओ बिल्कुल मुक्के पर नजदीक मलिक और फैसल आज़ेंगे, आज़ेंगे। अपना हमारे लगर गारमेंट से सफर भट्ट से तो है कि वो तशरीफ लाए तो जो हाफजाबाद चैम्बर के लीडरान उनके साथ मैं जवाद काजमी साहब जो कि विमेन चैम्बर के अब चाहूंगा कि शेह रियाज साहब की जेर क्यादत बहुत शुक्रिया जी जितना प्यार किया और इसी की वजह से आज यूबीजी जी जब वाल साहब फौत हुए तो लोगों ने कहा कि यूबीजी जी खत्म हो गई है और इस पर शर्तें लगनी शुरू हो गई फिर आप सब लीडरान ने ताबर ला साहब आप सब ने एक जिम्मेदारी दी और अब मिल के मिल के चले अल्हम्दुलिल्लाह आज अगला ग्रुप घबराया हुआ है सो परेशान बैठा हुआ है कि हम क्या करें एग्जिट किस तरह से लें हमारी वो भी भाई हमारी तरफ से कोई गलत जबान उनके खिलाफ आप नहीं सुनेंगे कोई गलत लैंग्वेज नहीं सुनेंगे ये बिजनेस कम्युनिटी है मैंने बहुत कोशिश की थी उनको कि इकट्ठे हो जाए उनका शौक है हम इंशाल्लाह पूरा करेंगे बट आगे आने वाले दिनों में भी कोशिश करेंगे ये लड़ाई झगड़ा बिजनेस कम्युनिटी के लिए अच्छा नहीं है इन शाह सबको लेके चलेंगे आज का क्योंकि फॉर्मेट हमारा से रिलेटेड है इलेक्शन से रिलेटेड है टाइम भी बहुत ज्यादा हो गया और भूख भी लगी हुई है तो मैं सिर्फ अपने जितने कैंडिडेट्स हैं मैं कहता हूँ सामने आ जाए और दो दो लफ्स अपने आप को इंट्रोड्यूस कर दें आतिफ साहब सबसे रिक्वेस्ट है अगर ऊपर आ जाए साकिब भाई ऊपर आ जाइए जैन साहब आ जाए अमान साहब आसिफ इनाम साहब मतलब। ऊपर आ जाए जरा कोई और रहीम सबसे पहले तो मैं शेख रियाज साहब जो लीडर ऑफ दिस डिवीजन है गुजरा वाला सियालकोट और जितने भी हमारे ये सराउंडिंग के चैम्बर्स हैं और का शुक्रिया अदा करता हूँ डॉक्टर नौमान साहब वकाम अवान साहब चैम्बर बाजवा साहब आफ्ताब साहब गुरजावाला चैम्बर हाफजाबाद चैम्बर हमारे गुजरात से हाजी साहब मंडी भावलदीन वजीराबाद और हमारे अलाइंस के जो साथी हैं साकिब हम मेरे कैंडिडेट मैं इन सबको और हमारे पेट्रोल इन चीफ एस एम तनवीर साहब और सारे लीडरान असल हम एक्चुअली वी आर सॉरी के हम थोड़ा लेट हो गए हमें जी टी रोड से आए थे और अंदाज़ा नहीं था कि ट्रैफिक का तो इस वजह से हमारी वजह से प्रोग्राम लेट शुरू हुआ इसकी माजरत चाहते हैं आप माशा मंडे है इतने बिजी स्केज से आप लोग आए तनवीर भाई ने बात की है हम अभी कल रात को कराची से आए थे पंजाब हम पहले भी आए हैं इस तरह का जो एक सेटअप या इतनी बड़ी तादाद में ई भी मैंने कहीं नहीं देखे मैंने पूरा पाकिस्तान घूमा इस तरह की लीडरशिप हमारे इस्लामाबाद में भी है सब जगह पे है पर इस तरह का पूरे डिवीजन को साथ लेके चलना ये इतना आसान नहीं है मैं बहुत सारे नाम मेरे सारे साथी भाई आए हुए हैं मैं लेना चाहूंगा पर आ, चीफ साहब की इजाज़त नहीं है तो इन ये है कि मैं इस्लामाबाद चैम्बर में प्रेसिडेंट रहा हूँ मेरा बेसिकली घी एंड ऑयल का बिजनेस है स्टील का बिजनेस है मैं अपनी एसोसिएशन को भी दो दफ़ा रिप्रेजेंट किया है और फेडरेशन में वाइस प्रेसिडेंट भी रहा हूँ नो डाउट पंजाब में हम कल कराची गए हैं तनवीर भाई का मोटो है कि हर वोटर के पास पर्सनली खुद जाना है और हमने बड़ी कोशिश की और हम इनके साथ ना चाहते हुए भी हमें जाना पड़ता था और हम गए माशाल्लाह और बड़ी इज्जत मिली और पंजाब में तो आपके सामने ही है पंजाब में जहाँ मैं गया लाहौर गया फैसलाबाद गया यहाँ पे आया हूँ पीपल फील एलिवेटेड के यार हमारा कोई एक बिजनेस कम्यूनिटी के लोगों की कुछ सुनवाई हो रही है तनवीर भाई के साथ तो आधी रात भी कोई फोन करता है तो इज़ पता नहीं सोते भी हैं कि नहीं मैं समझ से मेरी बाहर है और मोमिन माशाल्लाह बहुत काम कर रहा है सारी टीम कर रही है बाजवा साहब राऊफ मुख्तार साहब करीम यजीज साहब मेरे साथ पाकिस्तान पूरा इन्होंने फिराया रऊफ आलम साहब आए हुए हैं मैं सबका शुक्रिया अदा करता हूँ मुझे मसाइल का पता है पिछले दो साल तीन साल मैं इंडस्ट्री चला रहा हूँ मुझे मामला का आइडिया है एल के इशूज़ हैं बैंकिंग के इशूज़ हैं बहुत सारे इश्यूज हैं लाइक इंटरेस्ट रेट है, like है अल्लाह करेगा अल्लाह ने ये दस बारह दिन रह गए हैं मंजूर मलिक साहब बैठे हुए हैं मिलजुल के एक पॉलिसी बनाएंगे तनवीर साहब ने हमें एक टेन ईयर प्लान दिया हुआ है कि जी इस तरह प्लान करना है हम तो अल्लाह करेगा अल्लाह ने मौका दिया कुछ टाइम बाद वापस चले जाएंगे पर जो इनकी कंसिस्टेंट पॉलिसी है उससे मैं समझता हूँ कि यू का वकार बढ़ेगा और बिजनेस कम्यूनिटी और बेहतर यहाँ पे मैं राउफ साहब एस एम तरवीज साहब बाजवा साहब जितने मेन ये थिंक टैंक थे इन्होंने उन उन्हीं की पॉलिसी उन्हीं की वो जो नॉमिनेटेड मैं था प्रेसिडेंट मुझे बरकरार रखा है और मैं इनशाला इनको प्रूव करके दिखाऊंगा इनका ये फैसला और जो कम्युनिटी के मिसाइल हैं इनशाला ये तीस के बाद आपको पता चलेगा कि कैसे हल हो रहे हैं कि इतना अच्छा इवेंट इन्होंने ऑर्गेनाइज किया और हमारी एक साथ इतने ज़्यादा ई मेंबर से और एसोसिएशन के पैटर्न से लीडर से हमारी मुलाकात करा दी और मेरे ख्याल में कि ये एक तारीख सास दिन है कि इतने ज्यादा ई मेंबर जो हैं वो इधर मौजूद है मैं पहले जब गुजरावाला में आया था तो उधर मैंने इनको ये बोला था उस वक्त आज से दो हफ्ते पहले अनवीर भाई को मैंने कहा था कि आप पंजाब में हमें जीत दे दें तो इनशाला कराची में मैं आपको जीत उधर से ये दे दूंगा और इनशाला कराची जो है वो वो उधर हमारे पूरा हमारे ये साथ होगा और आज वो हो गया आज अब मैं देख रहा हूं कि पूरा पंजाब जिस तरह इंटैक्ट है और जिस तरह उनकी बॉन्डिंग्स हैं आपस में एक दूसरे के साथ अलहमद मेरे ख्याल कैचन पर आ गए हैं कि हम बहुत कंफर्टेबल हैं मैं कोई बड़ा बोल अभी नहीं बोलूंगा लेकिन अलहमद अल्लाह के फजल से अल्लाह हमारी अगर मदद करेगा अल्लाह को थोड़ी सी दो बात ये करूंगा कि हमारा जो मेन ऑब्जेक्टिव है जो मेन हमारा जो हम रूलिंग ग्रुप को छोड़कर है एज ए बिजनेसमैन पैनल बनाया वो सिर्फ और सिर्फ एक बात पर था कि हम लोग फेडरेशन को उसका मकाम दिलाना चाहते थे जो कि उसका असल मकाम है अभी तक बड़ी माजरत के साथ जो पिछले 10 बारह साल गुजरे हैं उसमें या उससे पहले भी अभी तक फेडरेशन को वो मकाम जो एक इंटरनेशनल चैम्बर को उस मुल्क में जो मकाम हासिल होता है वो नहीं है अगर हम ये बात नहीं मानेंगे तो इसका मतलब है हम उसको ठीक भी नहीं कर सकते पहले अपनी गलती हमें माननी होगी और फिर ही उसी गलती को हम ठीक कर सकते हैं तो हम लोग हमारा जो था कि हम हारते रहे पांच साल तक हारते रहते वो एज ए बी और हमारा ख्वाब था हम जब आएंगे तो हम इस तरह चेंज करेंगे कि हम लोग उसको उस स्टेटस पे लेकर आ जाएंगे लेकिन अफसोस के साथ वो नहीं हो सका और एक्चुअली सिर्फ और सिर्फ जो मैं देखता हूं जो मेन उसके अंदर चीज है कि गवर्नमेंट हम जो भी अपनी पॉलिसी पेश करते हैं हम सारा इल्जाम गवर्नमेंट के ऊपर देते हैं कि वो हमारी पॉलिसीज को एडॉप्ट नहीं करती है और वो नहीं मानती है वो गवर्नमेंट इसलिए नहीं मानती है मैं ये समझता हूं क्योंकि हम भी तमाम सेक्टर को ऑन बोर्ड नहीं लेते हैं अगर हम फेडरेशन में यह हो कि जब भी पॉलिसी कोई बनने जा रही हो कोई बजट बनने जा रहा हो अगर तमाम सेक्टर को ऑन बोर्ड लेंगे तभी वो ऐसी कंक्रीट पॉलिसी बनेगी कि गवर्नमेंट हमारी पॉलिसीज़ को मानेगी अदरवाइज वो इतनी कंक्रीट पॉलिसी होती नहीं है तो वो गवर्नमेंट के उसी के अंदर कितने वो फॉल्स निकालती और फिर वो हमारी पॉलिसी नहीं मानी जाती हमारी सजेशन नहीं मानी जाती इसका सिर्फ और सिर्फ एक वायद हल है कि जब तक हम लोग ई और जी को हम लोग इम्पावर नहीं करेंगे और उसको अगर हम लोग जब तक उनसे उनसे मशवरा नहीं लेंगे और उनको आगे नहीं पेश करेंगे वो अपने मसाइल खुद अपनी हमारी गवर्नमेंट को या किसी भी ऑफिशियल को वो जाकर बताएं उस वक्त तक कोई भी मसला या कोई भी अच्छी पॉलिसी नहीं बन सकती और हमारा सिर्फ यही मंशूर होगा जो मैक्रो लेवल पे कि तमाम इसी जी मेंबर खुद आगे जा... भरपूर अंदाज में यू बी जी के जो लीडरान हैं जो हमारे कुलीग्स हैं उनके मसाइल आ, के हल के लिए अपने जो लीडर्स हैं उनके उनके उनसे रहनमई हासिल करते हुए भरपूर अंदाज़ में हम, हम अपने बिजनेस कम्यूनिटी की खिदमत करेंगे और बेहतर से बेहतर अंदाज में अपने परफार्मेंस शो करने की कोशिश करेंगे बहुत मेहरबानी थैंक यूर मैं बेहद ममनू हूँ ब्रादरम तनवीर साहब का अपने प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट आताफ इकराम साहब का सीनियर वाइस प्रेसिडेंट के लिए मगु है। हमारे दोस्त साकब हैं हमारे हमारे साहब का प्रेसिडेंट ब्रादरम रऊफ आलम साहब बैठे हुए हैं मैं इनका भी शुक्रगुजार हूं मलक फूर साहब सी जी बी कैंडिडेट्स और तमाम खुवान हजरा का शुक्र गुजार हूं जो यहाँ पे तशरीफ फरमाए आज आपने हमारे प्रेजिडेंट की बातें भी सुनी और सीनियर वाइस प्रेजिडेंट साकब नसार मगू साहब की भी बातें सुनी साकब साहब फरमा रहे थे कि काफी अरसा से ए पी सी सी आई की वो उन्होंने भी कहा कि कुछ अरसे मलक साहब नहीं कुछ अरसे से नहीं बल्कि अगर मैं ये नहीं बनी जो होनी चाहिए थी हमें भी मौका मिला और मगू साहब ने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि हमें सबको अपनी अपनी गलतियों का इतराफ करना चाहिए जब तक हम अपनी गलतियों का इतराफ नहीं करेंगे डिलीवर नहीं कर सके यूबीजी को भी मौका मिला तो यूबीजी भी डिलीवर नहीं कर सकी मैं इसका इतराफ करता हूं ये छोटी बात बीएमपी का तो कोई हाल नहीं है ना इसकी क्या वजह है हमारी बेहतरीन लीडरशिप एस एम मुनीर साहब अल्लाह तला ने उन्हें तमाम खूबियों से नवाजा हुआ था उनके महाल बड़े विजनरी आदमी थे उन्होंने अपनी कंपनी को कहां से उठाया ये बात लंबी हो जाएगी लेकिन करूँगा बड़ी मुसर सी बात करूं तो उन्होंने जिस अदारे में भी खाद डाला उस अदारे को उन्होंने बना दिया मैं भी बीएमपी का हिस्सा था आफ्ताब बरला साहब यहां पे बैठे हुए हैं मेरा ख्याल है इस वक्त बीएमपी के आफ्ताब साहब यहां पे तशरीफ फरमा है इन्होंने सब कुछ अपनी आंखों से जिस तबाही के दाने पे खड़ा है इसकी कुछ वजूहत अक्सर मेरे सुनने में आता है करप्शन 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 भी उसका एक कंपोनेंट है लेकिन मेरे नजदीक इसकी सबसे बड़ी वजह अनाप्रस्ती अनाप्रस्ती खुदगर्जी और नाअबदेशी ये सब चीजों ने मिलकर पाकिस्तान को इस मकाम पर पहुंचा दिया है तो शायद इन अदारों में भी तनवीर भाई अनाप्रस्ती का एक बहुत बड़ा दहल शामिल है मेरे प्रेसिडेंट ने कहा कि वो फार्मूला भी अप्लाई करें मलक साहब वो फार्मूला आसान भी बहुत है लेकिन मुश्किल भी सिर्फ बात यह है कि अनाप्रस्ती को हम अपने अंदर से निकाल अनाप्रस्ती को निकालें यहां यह भी तनवीर भाई साहब ने यह भी कहा है कि हमने कोशिश भी की है तनवीर भाई हमने भी पूरी खलूस के साथ कोशिश की और बीएमपी ने भी की इसको हमें तस्लीम करना चाहिए उन्होंने भी डॉक्टर साहब के पहले इलेक्शन पे पूरी तरह कोशिश की लेकिन कुछ दोस्तों की वो जो बात कर रहा हूं ना नाकबत अंदेशी किसी जगह नाप्रस्ती आड़े आई और किसी जगह नाकबत अंदेशी आड़े आई तो हमारे उस सब जो हमारा प्याचा पो रहा था उसमें नाकबत अंदेशी आड़े आई तो लिहाजा गलतियां हमने भी की जब तक वो फार्मूला जो प्रेसिडेंट साहब फरमा रहे थे मैं पूरे यकीन के साथ ये बात कह रहा हूं इलेक्शन वो जो अल्लाह ताला की करम नवाजी से हमने जीता हुआ है इस दफा मेरे भाई एस एम तनवीर साहब को पूरा क्रेडिट जाता है इन्होंने दिन रात एक कर दी हुई है इनकी बेपनाह काविशों से और दूसरा क्रेडिट मैं अपने प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट आतफ इकराम साहब को दूंगा आतफ भाई आपने भी इलेक्शन बना लिया बिल्कुल बना लिया आज की आप बातें भी सुनने को मिली इतनी सारी कंपेन में मुझे मौका नहीं मिला तो जिस अंदाज में आपने गुफग की और जो हरबे आप इस्तेमाल कर रहे हैं वो इन कारगर साबित होंगे तो इलेक्शन जीतना जो है मेरे भाई एस एम तनवीर ने तहैया किया हुआ है कि इंशाला इनशाला हम इलेक्शन जीतेंगे लेकिन तनवीर भाई इलेक्शन जीत के इसमें कोई शुबा नहीं कि आप एक बड़े विजनरी फैमिली से आपका तल्लक है आतफ का तल्लक एक बड़ी बिजनेस कम्युनिटी से है बहुत बड़े बिजनेस मैन एक विजन रखते हैं साकर मगु साहब इन्होंने भी ये बीएमपी में रहे हैं मेरा इनके साथ बहुत पुराना ये राना है भाई आपने बड़ी अच्छी टीम दी है बहुत अच्छी टीम और मैं पुरीद हूं अल्लाह ताला हमें कामयाबी ता करे ये टीम कि इन तमाम चीजों के, के बावजूद जब तक हमें अडाप्ट किया गया वो अगर अहम अडाप्टी की, की मसाले दी जाती हैं आज कहां पे पहुंचा है वो अपनी कारकर्दगी की बुनियाद पे को अपने कायदीन को इस बात की दावत हर बाब इख्तियार वो इस फार्मूले को देख ले तो पाकिस्तान ठीक हो सकता है और एफ पी क्यों नहीं ठीक हो सकता तो मैं इन्हीं बातों के साथ आपसे इजाजत चाहूंगा मैं अपने हर पी एस का मैं उनसे माजर चाहता हूँ मैं बार बार उठ के इधर आ रहा था और अपने अनवर असलम साहब को स्टेज सैफी साहब को गुजारिश कर रहा था कि बरए मेहरबानी इसे मुहसेर करें जो भी आदमी स्पीच करने के लिए आता था उसको मैं कह रहा था इशारे से कि स्पीच मुहसर करें तो लिहाजा मैं इन्हीं बातों के साथ आप सब दोस्तों से इजाजत चाहूंगा और मैं एक बार फिर आप तमाम दोस्तों का बेहद शुक्र गुजार हूँ जो इतने दूर दराज से यहाँ पे आए हैं बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत मेहरबान